Hello students, today we will start new activity and that is sound. Different animals and different birds make different sounds. So we can start this activity? Yes, ma'am. Okay, first of all, yes, this is sparrow. Okay. चींची, चींची कौन करता है आप बताओ? चींची कौन करता है? हाँ, एनु की कहते हैं? चिड़ी। ओके जी, ओके। टैटै कौन करता है? टैटै? तोता। म्याऊ म्याऊ कौन करता है? बिल्ली। ठीक है जी। मैं बकरी। कुड़ ओके। क्याऊ टर डड्डू। अच्छा, कौन आवाज निकालेगा काका की? चिड़ी, तोता, बिल्ली, बकरी और कुकड़ी। ओके, वेरी नाइस।